अस्सलामुअलैकुम। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर मकामात पर मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बलई और मगरबी इलाकों में अब्र आलूद रहा। शुमाल मगरबी बलोचिस्तान और बलई पख्तूनख्वा के बाज़ मकामात पर बारिश रिकॉर्ड की गई। इस दौरान पंजाब में दरमियानी से शदीद धुंध भी छाई रही। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा बारिश बलोचिस्तान के इलाके जवानी में 9 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई, जबकि समंगली में 8, क्वेटा शहर 6, पंजगूर 2 और दालबंदीन में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा के इलाके चित्राल और द्रोश में 2 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। वज़ीरिस्तान समेत मुख्तलिफ पख्तूनख्वा के इलाकों में बर्फ़बारी भी रिकॉर्ड की गई है और बाज़ मकामात पर बर्फ़बारी और बलूचिस्तान के इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता रात कम से कम दर्जा हरारत लेह में -8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। सैटेलाइट तस्वीर पर नजर डालें तो इस वक्त भी बलूचिस्तान के कई इलाके बादलों की लपेट में है। क्वेटा समेत शुमाल मगरबी बलूचिस्तान के इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है, जबकि जनूब मगरबी बलूचिस्तान के इलाकों से भी बारिश की इतलात मौसूल हुई हैं। ये बादल अगले चंद घंटों के दौरान सिंध में दाखिल हो जाएंगे, तो अगले 24 घंटों के दौरान सिंध के भी कई इलाकों में बारिश का इम्कान मौजूद है। वैसे रात से कल दोपहर से पहले तक सिंध के इलाकों में ये बादल साया फिगन रहेंगे और बारिश का सबब भी बनेंगे। तवक्को की जा रही है कि अगले 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान के जनूब से लेकर शुमाल तक बादल छाए रहेंगे और दूर दूर तक बारिश का इम्कान मौजूद होगा। इंतहाई जनूब मगरबी बलूचिस्तान के इलाकों को छोड़कर बाकी अक्सर मकामात पर अगले 12 से 16 घंटों के दौरान बारिश का इम्कान मौजूद है और पहाड़ों पर ज़बरदस्त बर्फबारी भी रिकॉर्ड की जाएगी। अगर बात करें यहाँ पर अभी जनूबी पंजाब और सिंध के इलाकों की, यहाँ फ़िलहाल मतला साफ दिखाई दे रहा है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे, लेकिन शाम रात तक यहाँ पर भी बादल पहुँच जाएंगे और रात से ही यहाँ पर सिंध और जनूबी पंजाब के इलाकों में बारिश का सिलसिला शुरू हो जाने का इम्कान मौजूद है। उसके बाद ये ऐसा ऐसा सिलसिला आगे की तरफ हरकत करेगा। राजस्थान और खालिस्तान में बारिश के जो इम्कान हैं वो 1 और 31 के दरमियानी रात से लेकर 1 जनवरी के दरमियान ही रहेंगे। अगर हम लाइटनिंग रडार पर नज़र डालें तो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ भी बारिश रिकॉर्ड की गई है। बाकी इलाकों में भी गरज चमक के इम्कानात मौजूद रहेंगे। मिडल ईस्ट के इलाकों की बात की जाए तो सऊदी अरेबिया के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा ओमान है, यमन, मुत्तहिदा अरब अमारात, अक्सर मकामात पर मतला साफ दिखाई दे रहा है। अभी फ़िलहाल ईरान के इलाकों में बादल मौजूद हैं, बारिश यहाँ पर देखने को मिल रही है और अफगानिस्तान के इलाकों में भी बारिश रिकॉर्ड की जा रही है। सिस्टम के जो बकिया असरात हैं ये आगे बढ़ रहे हैं, तो फिलहाल अगले 24 घंटों के दौरान ईरान और अफगानिस्तान के इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। ताहम सऊदी अरेबिया के अक्सर मकामात पर फिलहाल हाई प्रेशर का असर है, तो यहाँ पर मौसम खुश्क रहने के इम्कानात मौजूद हैं। अगर हम यहाँ पर मौसमी सिस्टमों पर नज़र डालें तो आपको मैं पहले भी कई बार आगाह कर चुका हूँ कि जो मौसमी सिस्टम है वो यहाँ पर जो है वो बहरे ओकियानूस में तश्कील पा रहे हैं और अभी आगे हरकत करते हुए बहरे रूम से नमी लेकर आगे की तरफ हरकत कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल कोई भी सिस्टम बुनियादी तौर पर जो है वो बहरे रूम में जो है वो डेवलप नहीं हुआ। जितने भी सिस्टम हैं वो यहाँ से बहरे ओकियानूस से दाखिल होकर यहाँ पर खलीज बहरे रूम में पहुँचते हैं। उसके बाद ये आगे की तरफ नमी लेकर बढ़ते हैं, फिर बहरे अहमर, खलीज फ़ारिस, इसके अलावा बहरे असवद, बहरे कज़वीन की नमी यहाँ पर मिलती है, तो फिर ये सिस्टम मजबूत होकर इन इलाकों में भारी बारिशों का सबब बनते हैं। अगर इस सिस्टम को खलीज बंगाल और बहरे अरब से भरपूर सपोर्ट हासिल होती तो ये हालात मज़ीद बिगाड़ सकता था, लेकिन अभी फ़िलहाल जो बारिश है वो पुरसुकून अंदाज में होगी। कुछ इलाकों में शदीद गरज चमक, जिसमें जनूबी इलाके शामिल हैं, शदीद गरज चमक यालाबारी का इम्कान ज़रूर रहेगा, लेकिन अभी फ़िलहाल कोई घबराने वाली बात यहाँ पर नहीं है। लेकिन जनवरी के दूसरे हिस्से में और फरवरी में जो सिस्टम असरअंदाज होंगे, अगर वो इसी तरह नीचे सिरकते रहे तो फिर हालात मज़ीद गंभीर हो सकते हैं। अगर हम यहाँ पर बात करें मौसमी सिस्टमों की तो मगरबी सिस्टम जो है वो इस वक्त हमें यहाँ पर जो है वो अफ़गानिस्तान और ईरान, पाकिस्तान के आसपास देखने को मिल रहा है। एक मगरबी सिलसिला यहाँ पर सीरिया और आसपास के इलाकों पर पीछे की तरफ मौजूद है, जो कि आगे की तरफ हरकत करते हुए ऊपर की तरफ ही गुजर जाएगा और पाकिस्तान के इंतहाई शुमाली इलाकों को मुतासर करता हुआ आगे बढ़ेगा। उसके बाद एक और मगरबी सिलसिला जनवरी के पहले हफ्ते के दौरान ही पाकिस्तान के मगरबी और शुमाली इलाकों को, कुछ वस्ती इलाकों को मुतासर कर सकता है,
लेकिन शिद्दत में काफ़ी कमज़ोर होगा, जिस बारे आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। एक सर्कुलेशन इस वक्त बांग्लादेश से थोड़ा शुमाल की तरफ यहाँ पर बनी हुई है, एक सर्कुलेशन यहाँ पर जो है वो इस वक्त देखने को मिल रही है। एंटी साइक्लोन की बात करें तो एंटी साइक्लोन तो फिलहाल ये काफ़ी नीचे सिरक चुका है और भारत के मशरकी इलाकों पर मौजूद है, जबकि हाई प्रेशर यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। उसके बाद ये हाई प्रेशर एक बार फिर ऊपर की तरफ आएगा और ये तकरीबन यहाँ पर इसके आ जाने के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि एंटी साइक्लोन भी पाकिस्तान के इन्हीं इलाकों के आसपास आ जाने की तवक्को की जा रही है। मतलब 850 एचपीए पर एक बार फिर एंटी साइक्लोन ये वापस आ जाएगा और हाई प्रेशर भी ऊपर की तरफ आ जाने के इम्कानात मौजूद हैं। ये हाई प्रेशर तो दूसरा होगा, ये नहीं है क्योंकि मगरबी सिलसिले के आगे और पीछे हाई प्रेशर रहता है, तो ये हाई प्रेशर जो है वो इस वक्त सऊदी अरेबिया पर मौजूद है। उसके बाद ये नीचे की तरफ यहाँ पर इसके रहने के इम्कानात मौजूद होंगे। तो फिलहाल जनवरी के पहले 20 दिनों के दौरान कोई मुल्क गिर तगड़ा सिलसिला असरअंदाज हो, ऐसे इम्कानात नहीं है। इस बारे में सुबह भी अपडेट कर चुका हूँ। तो कई सामीन का एतराज़ था कि पहले तो बताया जा रहा था कि मगरबी सिलसिले वक्फे से आते रहेंगे, तो मगरबी सिलसिले ज़रूर वक्फे से आएंगे, लेकिन वो मगरबी और शुमाली इलाकों तक महदूद होंगे। सुबह भी यही बात की थी। आखिरी अशरे में जाकर कुछ हालात बदलते दिखाई दे रहे हैं कि सिस्टम एक बार फिर जैसे दिसंबर में ये सिस्टम सिरका है नीचे की तरफ, इसी तरह जनवरी के भी आखिरी अशरे में जाकर सिरक सकता है, क्योंकि MJO वेव फिलहाल सपोर्ट करती अगले एक महीने तक दिखाई नहीं दे रही, मतलब कि 20-22 जनवरी तक दिखाई नहीं दे रही। उसके बाद उसके हालात जो है वो हमारे फेवर में आते दिखाई दे रहे हैं। अगर हम इन तमाम तर मौसमी सिस्टम के ज़रिए असर बलूचिस्तान की बात करें तो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। मज़ीद अगले 24 घंटों के दौरान शिरानी, योब, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, पिशीन, इसके अलावा ज़ियारत, क्वेटा, मस्तोंग, इसके अलावा हरनाई, सिब्बी, कोल्हू, बोलान, डेरा बुगटी, नसीराबाद, जाफराबाद, झलमगसी, कलात, नोशकी के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा बारखान, लोरालाई, मुसखर, ये जितने इलाके शामिल हैं यहाँ पर फ़िलहाल अगले 24 घंटों के दौरान बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। बाकी इलाके जिसमें खुजदार, बेला, लसबेला, आवारान, तुरबत, गवादर, इन इलाकों में बादल मौजूद हैं। तुरबत में फ़िलहाल अक्सर मकामात पर कोई खातर खा बारिश नहीं हुई, लेकिन गवादर के इलाकों से बारिश की इतलात मौसूल हुई हैं। पंजगुड़, वाशक और खारान के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर फिलहाल रात तक बादल रहने, बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। कल दिन में ज़्यादातर मकामात पर, अभी तो फिलहाल जनूब की हवाएं चल रही हैं, लेकिन कल यहाँ पर ज़्यादातर इलाकों में मगरब, शुमाल मगरब की हवाएं चलने का इम्कान मौजूद है। ये काफ़ी ठंडी भी होंगी और तेज़ भी रहने के इम्कानात मौजूद हैं। उसके बाद ये हवाएं कराची को भी आगे चलकर मुतासर करेंगी, जिस बारे हम सिंध के मैप पर जाकर बात करेंगे। अगर हम यहाँ पर पख्तूनख्वा के इलाकों की बात करें तो अक्सर मकामात पर मतला आलूद है। पहाड़ों पर बर्फ़बारी और बाज़ मकामात से बारिश की इतलात मौसूल हो चुकी हैं। इस वक्त भी बाज़ मकामात पर बर्फ़बारी और बारिश का सिलसिला जारी है। मज़ीद अगले 24 घंटों के दौरान डेरा इस्माइल खान, टांक, लक्की मरवत, बन्नू, वज़ीरिस्तान, कर्रक, कुर्रम, हंगू, औरकज़ाई, इसके अलावा कोहाट के इलाके शामिल हैं। इसके साथ साथ हम बात करें यहाँ पर महमद, बाजोड़ के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा चार सद्दा, पिशावर, नौशहरा, मर्दान, सवाबी, हारीपुर, एबटाबाद, इसके अलावा बुनीर, मानसहरा, बडग्राम, शांगला, कोहिस्तान, सवात, चित्राल, मालम जब्बा, नारान, कागान, इन तमाम इलाकों में बर्फ़बारी और बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। अगले 24 घंटों में दूर दूर तक बादल साया फिगन रहेंगे और वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहने का इम्कान है। यहाँ शुमाली इलाकों में बारिश का सिलसिला यहाँ पर 1 जनवरी तक यहाँ पर जारी रहने के इम्कानात मौजूद हैं। अगर हम यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर की बात करें, गिलगित के तमाम इलाके बादलों की लपेट में हैं। कश्मीर के इलाकों की बात करें तो शुमाली कश्मीर के इलाकों में मतला आलूद है। फिलहाल शाम रात तक बाज़ मकामात पर हल्की फुल्की एक्टिविटी जारी रहेगी। अगर हम बात करें यहाँ पर गज़र, इसके अलावा गिलगित, दियामीर, अस्तोर, बल्तिस्तान, सकरदू, गांचे, शिगर के इलाके शामिल हैं। इन तमाम इलाकों में अगले 24 घंटों के दौरान वक्फे से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान मौजूद है। अगर हम कश्मीर की बात करें तो कारगिल, लेह, लद्दाख के इलाके शामिल हैं।
इन इलाकों में बादल पहले से मौजूद हैं। बाज़ मकामात पर हल्की फुल्की एक्टिविटी शुरू हो चुकी है। मज़ीद अगले 24 घंटों के दौरान यहाँ पर एक्टिविटी जारी रहेगी और 1 जनवरी तक यहाँ पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फ़बारी का इम्कान मौजूद है। अनंतनाग, बांदीपुरा, बडगाम, वादी नीलम, श्रीनगर, कपवाड़ा, इसके अलावा सधनौती, कोटली के इलाके शामिल हैं, मीरपुर, इसके अलावा बात करें हम यहाँ पर भिम्बर के इलाकों की, राजौरी, जम्मू, इन तमाम इलाकों में, उधमपुर के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में अगले 24 घंटों के दौरान कोई खातर खा एक्टिविटी हो फिलहाल इसके इम्कानात नहीं है। हल्की फुल्की बारिश जो है वो श्रीनगर, नीलम के इलाके शामिल हैं, यहाँ पर देखने को मिल सकती है, बांदीपुरा, कपवाड़ा, बडगाम। लेकिन जनूबी इलाकों में कल दोपहर के बाद से 1 जनवरी के दौरान यहाँ पर बारिश के इम्कानात मौजूद हैं और यालाबारी भी यहाँ पर रिकॉर्ड की जाएगी। इस तरह खालिस्तान के इलाकों में भी बारिश के इम्कानात 31 दिसंबर और 1 जनवरी की दरमियानी रात से लेकर 1 जनवरी के दौरान यहाँ पर मौजूद हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर पंजाब की, तो पंजाब के जनूबी इलाकों में बारिश का आगाज़ आज रात से ही हो जाएगा, जिसमें डेरा गाजी खान, तौसा, राजनपुर के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा लिया, भक्खर, कुछ मगरबी इलाके जिसमें इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, अटक, कतलागंग, मियांवाली, इन इलाकों में रात से ही गहरे बादल दाखिल होने, बारिश के इम्कानात यहाँ पर मौजूद हैं। कल सुबह तक ये बादल मज़ीद कोटद्दू, मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, रहीम यार खान, बहावलपुर, लोधरा, बहावल नगर, विहाड़ी, इसके अलावा खानेवाल, झंग, टोबा टेक, सिंघ, सहीवाल, पाकपतन, फैसलाबाद, चिन्योड़, सरगोधा, खुशाब, चकवाल, जैलम, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, इन इलाकों तक फैल जाएंगे और यहाँ पर भी बारिश का इम्कान मौजूद है और वक्फे वक्फे से यहाँ पर बारिश का सिलसिला यहाँ पर बुध के दिन जारी रह सकता है। यहाँ पर बात करें हम ओकाड़ा, कसूर, लाहौर, शेखुपुरा, ननकाना साहब, हाफिजाबाद, वजीराबाद, सियालकोट, नारोवाल, मुमकिन है कि इन इलाकों में जो बादल हैं वो तकरीबन कल दोपहर के बाद तक पहुँचें और उसके बाद शाम रात से 1 जनवरी के दौरान यहाँ पर बारिश का सबब बने और बाज़ मकामात जिसमें पाकपतन, ओकाड़ा, कसूर, लाहौर, नारोवाल, सियालकोट, इन इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश और यालाबारी के इम्कानात भी रहेंगे। यहाँ पर कल दिन के दौरान तो ज़्यादातर इलाकों में नॉर्मल हवाएँ या हल्की शिद्दत की हवाएँ रहने का इम्कान मौजूद है। आज भी हल्की शिद्दत की हवाएँ पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में चलती रही हैं, लेकिन 1 जनवरी को यहाँ पर पंजाब के अक्सर मकामात पर तेज़ हवाएं चलने के, दरमियानी से तेज़ हवाएं चलने के इम्कानात मौजूद हैं। सिंध की बात की जाए तो रात से कल दोपहर के दौरानिए में, मतलब अगले 12 से 16 घंटों के दौरान यहाँ पर सिंध के अक्सर इलाकों में, जिसमें कराची शामिल है, सबसे पहले हम कराची की बात करें, कराची में गरज चमक के इम्कानात भी मौजूद हैं, कुछ मकामात पर यालाबारी भी मुमकिन है। अगर कराची की बात करें तो यहाँ पर वैसे तो 5 से 10 मिलीमीटर के दरमियान बारिश का इम्कान मौजूद है, लेकिन कुछ इलाकों में थंडर सेल बनने की वजह से यहाँ पर जो बारिश की मिकदार है वो 25 मिलीमीटर या इससे तजावुज़ भी कहीं कहीं कर सकती है। बात करें जामशोरों की, बारिश का इम्कान मौजूद है, हैदराबाद में बारिश का इम्कान मौजूद है, ठट्ठा, सजावल, बदीन, थरपारकर के इलाकों में बारिश का इम्कान मौजूद है। अगर यहाँ पर जो है वो बादल बनते हैं, मैं पहले भी बात कर चुका हूँ, अगर यहाँ पर गरज चमक होती है तो यहाँ पर बिजली गिरने के लिए जो हालात हैं वो साजगार हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर मीरपुर खास, टंडोवाला यार, टंडो, मोहम्मद खान, सांगड़, नवाबशाह, मटियारी, दादू, कंबर, शहदादकोट, जैकबाबाद, शिकारपुर, लाड़काना, कश्मोर, घोटकी, सखर, खैरपुर और नौशहर फिरोज़, इन तमाम इलाकों में बारिश के इम्कानात फ़िलहाल रात से कल दोपहर के पहले तक यहाँ पर मौजूद है। उसके बाद ये सिस्टम आगे की तरफ कूच कर जाएगा। उसके बाद फ़िलहाल यहाँ पर जनवरी के पहले हफ्ते के दौरान कोई तगड़ा सिलसिला असरअंदाज हो, इसके इम्कानात दिखाई नहीं दे रहे। अगर एंटी साइक्लोन हाई प्रेशर वहीं बने रहते हैं और एमजीओ वेव इंडियन ओशन पर रह जाती है तो फिर तवक्को की जा सकती है कि कुछ हलचल हो, लेकिन अभी इसके इम्कानात दिखाई नहीं दे रहे।